वेलकम टू माय चैनल अपना किचन ऑफिशियल में हम आपके लिए एक छोटा सा टोटका लेकर आए हैं और वो है नस्ले और कीड़े का इब्तदाई जो मामलात होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए। तो करना क्या आपने कि ये थोड़ा सा आप धनिया इस तरह फ्रेश थोड़ी सी आप कटिंग करें और उसको आप जो है आपने लंबे लंबे सांस लेकर उसको सूंघना है। इससे छींकें फौरी तौर पे बंद हो जाएंगी और इब्तदाई तौर पे नज़ले की जो अलामात होती हैं वो भी जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी इंशाल्लाह। आपने ये तकरीबन दिन में 2 से 3 मरतबा इस तरह आपने इसको सूंघना है, इस तरह फ्रेश कटिंग करने से उसके अंदर से जो खुशबू आती है तो वही हमारी जो है वो करामत है हमारे लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।